turn it on. दौड़ के ऊपर जा, वहाँ देख कैमरा खोल। तो करो ना भाई, ऐसा कुछ कब करोगे? अब तो चैनल भी बन गया। तो करना, परेशान हो गए हम लोग 2.5 साल से। एक वीडियो डाल देंगे तो 300 हो जाएंगे। हाँ आराम से। तो पूरा राइट दिखा रहा है तो राइट दिखा। अगर पता है क्या चीज़ होता है लोगों को देखने में, क्या हाँ मज़ा आता है। करें क्या? बंद करो हाथ जोड़ के। मैं तो करना, परेशान हो गए हम लोग 2.5 साल से। हेलो गाइस, आज हम लोग जा रहे हैं कुछ एक बहुत ही अच्छी चीज़ लेने। देखते हैं कैसी जाती है चीज़ें और आपको कितनी पसंद आती है। ये सम्राट की क्रिएटिविटी आपको पूरी वहाँ दिखेगी। oh my God! Wow! और प्रिंस का हाथ। तो हम आ चुके हैं डिलीवरी लेने। ये रही हमारी स्कूटर। बैठ के करना नहीं। और सम्राट टेस्ट ड्राइव लेने जाते हुए इतनी खुशी मुझे आज तक। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। बस बीच में आ गई, दूसरी बस बीच में आते हुए। ऐसे कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ कहाँ से मोड़ेगा? सम्राट कैसा लगा भाई स्कूटर चला के? कैसा फील कर रहे हैं? इतनी खुशी मुझे आज तक। Drop that bitch. हाँ तुम्हें तो कैसा लगा तुम्हें स्कूटर चला के? मतलब कैसा लगा तुम्हें ये स्कूटर? बड़ा ही मज़ा आया इसको चला के। मैं बता रहा हूँ, इसको चलाने का अपनी बुलेट अपनी डॉगर है आपको गजब बेइज्जती है। बहुत ही अच्छा फील आता है इसको चला के, बहुत ही अलग। भैया ने बहुत अच्छा काम किया है, हमें
उनके साथ डिलीवरी भी देनी। आप लोगों को जब भी ऐसा कोई स्कूटर सुधारवाना हो भैया के पास आए। भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी। सीट कवर कैसा लगा तुम्हें? हाँ ये भी सही है ना, बढ़िया। अभी 1-2 दिन हम लोग और इसको चलाएंगे और बताते हैं उसके बाद कितना मज़ा आ रहा है। डिटेल में रिव्यू उसके बाद देते हैं।